एक निशानी भगवान बनाई जे और की है गिर बनाई जे और की है गिर हरी छुटकारो बीच में भागी रही मारे दिया एक निशानी भगवान बनाई जे और की आयु बनाई जे और की है की छोरी तो को हद सू ज्यादा तायरी तू ही नसीब में को मैं तू ही नसीब में को दे किस्मत में को मेरे छोरी तो को हद सू ज्यादा तायरी तू ही नसीब में आयो तू ही नसीब में खो दे थारे लिया 6 घंटा पटवाला भर ले आत्मा थारी रे भर ले आत्मा थारी ले नाच अरे जानो तो सांस रे तारी रे थारे लिया 6 घंटा पटवाला भर ले आत्मा आयो भर ले आत्मा थारी I miss you real soon. ये सपना रे एक जगाई रे वाका चिकनाई दूर करेगी चिकना दूर करेगी अच्छा तेरी जान वो सुधो को करेगी रे सपना ये जगा रे वाका चिकना दूर के आयो चिकना चोर करेगी कसम मजा आ गया अच्छा आजा भिडले I miss you. अच्छा ए मारो रे डायमंड भगवान परायो तेज पे ये गोर परायो तेज पे ये गो अरे दूसरों फेरा खावे गोर
जाया पछाड़ी मेरी जानू घर पातीर को जाके फिर पातीर को जाके। ए ज्योति कोई देख लेगा। नाच तेरी नफरत खाई पिया धीरे छोट जाया पछाड़ी मेरी जानो घर पाछीर को आयो घर पाछीर को जाके। नाच रोता रोता आ गियो आ डाटे के पेराई होती देख को से क्यों रे पेराई होती देख को से क्यों। अच्छा दूर तो जाती देख को से क्यों रे रोता रोता आ गियो आ डाटे के पेराई होती देख को आयो पेराई होती देख को से क्यों। I love you. अच्छा ये दो कोरे देवाली रे नागन किस कद दी खीर मारेगा रे मारेगा से कद दी खीर मारेगा। अच्छा अरे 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 फेरी बना देगा पिण दो कोरे देवाली नागन किस कद दी खीर आयो से कद दी खीर मारेगा। हाँ जी, ये बेहतरीन सुपरहिट प्रोग्राम VSHD स्टूडियो चैनल द्वारा पेश किया जा रहा है। डायरेक्टर गणेश मीना बड़ौदा, सिंगर वीर सिंह मीना बड़ौदा। मोबाइल नंबर 010-55-32-78 और विशेष सहयोग भाई मनोज तानपुर और साथी कलाकार भाई कालू देवता। रिकॉर्डिंग करना मदनी स्टूडियो पचवाड़ा। लिया लिया कार तू सिडोलो सो तो क्यारी में ते सामने आजो रे तो क्यारी में ते सामने आजो। अरे भाई ने थारो ना से तो जाजो रे लिया लिया कार तू सिडोलो सो तो क्यारी में ते सामने आयो तू क्यारी में ते सामने आजो। अच्छा अरे रे अच्छा ए पंगोरे मत ली जोर मारा यार डियो